सो हेलो गाइस, मेरा नाम है आकाश और मैं चलाने वाला हूँ TTP यानी ट्रैक्टर टोचन प्रीमियम लीग। तो ये ट्रैक्टर टोचन प्रीमियम लीग शुरू होने वाला है हमारा 10 जुलाई 2025 से लेकर 17 जुलाई 2025 तक चलने वाला है। और हमारे ट्रैक्टर टोचन प्रीमियम लीग को देखने के लिए आप लोग तैयार रहें, क्योंकि हमारा ट्रैक्टर टोचन प्रीमियम लीग बहुत ज़्यादा ही तगड़ा होने वाला है। हमें सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका वीडियो आपको कल शाम को मिल जाएगा, पहला वीडियो। और इस वीडियो को देखकर बताइएगा। हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि आपको वीडियो की तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।